हेलो गाइस, वेलकम टू एस टेक्नोलॉजी 99 चैनल। तो गाइस हमारे पास देख सकते हो MZ का एक स्पीकर आया हुआ है रिपेयर के लिए। तो इसका प्रॉब्लम क्या है कि जो इसका चार्जर पॉइंट है वो चार्ज नहीं हो रहा है। तो इसको खोल के देखते हैं क्या हुआ है। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करना और चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब करना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो इसका जो चार्जिंग पिन है वो टूट गया है। तो इसको सोल्डरिंग कर लेते हैं। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हो मैंने इसको चार्जिंग पर लगाया है और ये अभी ऑन भी हो रहा है। मैं ऑन करके दिखा देता हूं। Welcome to MC Music World. Bluetooth mode.